खुशियां च नचदा मैं फिरा। Hey guys, what's up everybody? It's your boy Rohitra. Welcome to my vlog. ओके सो आज है पप्पा का विसर्जन। आज तारीख है 1 सितंबर। मतलब आज अपने को बहुत से काम करने के हैं। अभी सबसे पहले पप्पा का विसर्जन करना है, उसके बाद भी एक और काम है जो आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। चलते हैं अभी, चलो। मास्क पहना भूल गए इसलिए वापस जाना पड़ रहा है। मास्क मतलब लड्डू की बिक्री बहुत होगी ना। पहली बात तो विसर्जन है और दूसरी बात पप्पा के फेवरेट। ओके सो 2 काम तो हो गए, लेकिन अब तीसरा काम है जो सबसे मेन, सबसे इम्पोर्टेंट, विसर्जन। पप्पा का विसर्जन हम घर पे ही करेंगे। आप देखना, आगे देखते रहो वीडियो, आपको पता चलेगा कैसे करेंगे क्या नहीं। गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि। 2 hours later. गणपतीच्या विसर्जना चला जाऊ सारे, गणपतीच्या विसर्जना चला जाऊ सारे, वाजत गाजत नाचत नाचत पालखी पुढे न्यारे। गणपतीच्या विसर्जना चला जाऊ सारे, वाजत गाजत नाचत नाचत पालखी पुढे न्यारे। आरती करा फुले वहा, हे आरती करा फुले वहा वहा हरित दुर्वा, आरती करा। ओके सो अभी एक चीज़ तो हो गई कि हमारा विसर्जन हो चुका है बराबर, अच्छे से हो गया, वो कहीं जाना नहीं पड़ा, घर पे ही अच्छे से एकदम। अब हम जाएंगे दूसरा काम करने, जो आपको पहले मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि 2 काम करने हैं आज अपने को। दूसरा काम ये है कि अपने को जाना पीसी असेंबल कराने, तो वो कराने अभी चलते हैं। देखते हैं सूरत में ये सारा दरवाज़ा पे है, वहाँ पे कोई दुकान है, उधर जाएंगे, वहाँ से असेंबल कराएंगे और देखते हैं क्या होता क्या नहीं। सारा दरवाजा हो रहा है। One hour later. A few moments later.
ठीक है, तो आप सबने ये तो देख लिया कि हम पीसी कल कैसे लाए, उसको अनबॉक्सिंग कैसे की, सब कैसे की। तो फाइनली मेरा पीसी तो बन चुका है। सब पीसी अगर आपको भी असेंबल कराना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में सब डिटेल्स दे दूंगा कि क्या सिस्टम है मेरे पीसी में, और अगर आपका जानना है तो जान लेना। और मैं बताना चाहता हूँ कि जिंदगी में मेरा फर्स्ट व्लॉग था, अगर कुछ भी गलती हुई हो मेरे से तो इग्नोर मत करना, कमेंट सेक्शन में बताने की क्या गलती हुई है। कोशिश करूंगा कि दोबारा वो गलती ना हो, समझ रहे हो? ओके, तो थैंक यू सो मच, आपने यहाँ तक वीडियो देखा। इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल, एंड मिलता हूँ दूसरे वीडियो के साथ। टेक केयर, बाय बाय।